मुझे सिखाया गया था कि जब आप सक्सेसफुल बन जाओगे तो आपको खुशी एक्सपीरियंस होगी। सक्सेस विल बी इक्वल टू हैप्पीनेस, जो कि मैं पहुंच के ढूंढ रहा था कि कहाँ है, किधर है, कुछ नहीं था, सेम था सब कुछ। सो देन इन माई सर्च आई रियलाइज दैट हैप्पीनेस इज अ प्रैक्टिस, ये रोज की प्रैक्टिस है। इट इज नॉट अ डेस्टिनेशन एंड यू डोंट हैव टू बिकम समथिंग, you have to find something that you're passionate about and do that.